अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर साद ज़फ़र और आप सबको अपने चैनल साद होम्यो क्लिनिक पर खुशामदीद कहता हूं। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं उन पेशेंट्स के बारे में जिनको बहुत ज़्यादा ड्राई एंड प्रोडक्टिव कफ है, यानी कि खुश्क और बलगमी खांसी है। तो दोस्तों, ऐसे पेशेंट अपने करीबी किसी भी होम्योपैथिक क्लिनिक या स्टोर पर जाएँ और मसूद कंपनी का ब्रोंकाल सिरप परचेज़ करें और सुबह दोपहर शाम 2-2 चम्मच इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल उनको मुकम्मल तौर पर ड्राई एंड प्रोडक्टिव यानी कि खुश एंड बलगमी खांसी से मुकम्मल तौर पर निजात मिल जाएगी।